हेलो एवरीवन। तो आज हम सीखेंगे कि वाइट सॉस पास्ता कैसे बनाते हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए पास्ता। मैं यहाँ 2 छोटे पैकेट पास्ता के ले रही हूँ, साथ में अमूल बटर, मैदा, चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, नमक, एक कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्च, कॉर्न्स एंड गार्लिक यानी कि लहसुन, साथ में 2 कप दूध। चलिए आइए शुरू करते हैं। थोड़े से तेल में अब मैं डालूँगी सबसे पहले लहसुन यानी कि गार्लिक। उसके बाद हम इसे अच्छे से भून लेंगे, अच्छे से पका लेंगे ताकि ये वाइट सॉस पास्ता में एक अच्छा फ्लेवर दे सके। आपने इसे बहुत ही अच्छे से भून लेना है। उसके बाद हम डालेंगे वेजीज़, जिसके अंदर मैं डालूँगी प्याज, उसके बाद कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च। उसके बाद हम डालेंगे कॉर्न्स। आप अपने मुताबिक और भी कुछ डाल सकते हैं, जैसे कि कैरेट, ब्रोकली और जो आपका दिल करे, जो वेजीज़ आपको पसंद हो। हम यहाँ डाल रहे हैं प्याज, कैप्सिकम एंड कॉर्न्स। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और हम इसे अच्छे से सौते कर लेंगे ताकि जो वाइट सॉस पास्ता है उसके अंदर वेजीज़ का कोई कच्चापन ना रह जाए। और साथ ही हम डाल लेंगे थोड़ा सा नमक। आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। फिर हम इसे अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। तो इसको हम ढक लेंगे। आइए अब हम पास्ता को बॉईल कर लेते हैं। तो मैंने अब पानी में थोड़ा सा नमक डाल दिया है। उसके बाद अब मैं डालूँगी पास्ता। मैं यहाँ 2 पैकेट पास्ता के ले रही हूँ, आप अपने मुताबिक रख सकते हैं। अब हम पास्ता को अच्छे से बॉईल होने के लिए रख देंगे। आपने ध्यान रखना है कि पास्ता ओवर बॉईल ना हो जाए या फिर कच्चा ना रह जाए। तो आपने थोड़े थोड़े टाइम के बाद पास्ता को देखते जाना है। पास्ता बहुत ही सरल है, बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। देखिए अब हम देख लेते हैं कि जो हमारी वेजीज़ हैं वो अच्छे से कुक हो गई हैं या नहीं। मैंने इसको यहाँ 5 से 6 मिनट के लिए अच्छे से पकने के लिए ढक कर रख दिया था और ये अब पक चुकी हैं। अब इसी बर्तन में मैं वाइट सॉस पास्ता के लिए सॉस बनाने लगी हूँ। तो उसके लिए हम सबसे पहले लेंगे मक्खन यानी कि बटर। मैं यहाँ अमूल बटर यूज़ कर रही हूँ, आप अपने मुताबिक चूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम मक्खन को, बटर को अच्छे से पिघला लेंगे। आपने इसको अच्छे से पिघला लेना है। उसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर मैदा। जब ये अच्छे से पिघल जाएगा, अच्छे से गर्म हो जाएगा, मैं यहाँ ले रही हूँ 2 बड़े चम्मच मैदा के। अब आपने मैदा और मक्खन यानी कि बटर को बहुत ही अच्छे से मिलाते जाना है। आपने इसको चलाते जाना है ताकि जो हमारा जो मैदा है, जो हमारा बटर है, वो नीचे ना चिपक जाए, नीचे ना लग जाए। तो आपने अच्छे से चलाते जाना है। देखिए अब जो इसकी कंसिस्टेंसी और इसका कलर है थोड़ा सा चेंज होगा और जो हमारा जो पेस्ट है वो हल्का सा थिक होगा। उसके बाद अब हम इसमें दूध मिला लेंगे। मैं यहाँ यूज़ करूँगी 2 कप दूध के। आपने भी इसके अंदर 2 कप दूध डाल लेना है। फिर जब आप इसको धीरे धीरे करके मिलाते जाएंगे तो ये पेस्ट की तरह लगने लग जाएगा और ये कुछ ऐसे दिखेगा। आपने बस ध्यान रखना है कि आपने इसको नीचे नहीं लगने देना। आप जितना ध्यान रखेंगे ये उतना ही अच्छा क्रीमी सॉस बनेगा। बस आपने अच्छे से इसको चलाते जाना है और देखिए आपकी जो सॉस है वो कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी में दिखेगी। उसके बाद आप डालेंगे इसके अंदर अपनी स्वाद अनुसार नमक।
उसके बाद आप डालिए इसके अंदर ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास ऑरिगेनो चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप सिर्फ ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च और नमक डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर तीनों चीज़ें डालूँगी। मैं यहाँ पर तीनों चीज़ें डाल रही हूँ, यानी कि ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स एंड ब्लैक पेपर। तो देखिए मैं यहाँ ब्लैक पेपर भी डाल लूँगी और उसके बाद इन तीनों चीज़ों को वाइट सॉस पास्ता में अच्छे से मिला लूँगी। आपने इस सॉस को चलाते जाना है अच्छे से, और साथ ही अब मैं डाल लूँगी इसके अंदर वेजीज़ जो हमने पहले पकाकर रख ली थी। अब इसको भी मैं अच्छे से इसके अंदर मिला लूँगी। देखिए हमारी जो वाइट सॉस पास्ता की सॉस है वो बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और डिलीशियस दिख रही है। अब इसके अंदर मैं बॉईल किया हुआ पास्ता भी मिला लूँगी। मिलाने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। अब ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है, तो अब मैं इसकी प्लेटिंग भी कर लूँगी। तो देखिए इट्स रेडी। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।